हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अशवक, आप देख रहे हैं टेक्निकल अशवक। देखिए गाइस, मैं आज आपके लिए न्यू प्रोडक्ट लाया था गाइस। ये आके ओरेमो का ब्लूटूथ नेक बैंड गाइस। इसको अनबॉक्सिंग करते हैं गाइस। चलिए शुरू करते हैं। ओके गैस, ये वीडियो तो लास्ट एंडिंग तक देखो गैस। देखिए गैस, थोड़े दिन पहले तो मैं अमेजन में तो ये ऑर्डर करना था गैस, ये नेक बैंड। आज ही मेरे को डिलीवरी आया था गैस। ये देखिए गैस, देखिए दोस्तों, मैं थोड़े दिन मैं ऑलरेडी इसको तो बॉक्स तो खोल चुका हूँ गैस। खोल के फिर से मैं आपको अनबॉक्सिंग तो कर रहा था गैस। ये ऑलरेडी मैं सील तो खोल चुका हूँ। ये देखिए गैस, यहाँ पे से तो मैं ऑलरेडी एक बार खुद तो खोल चुका हूँ। यहाँ से तो निकालना है। यहाँ पे इसमें तो कुछ भी नहीं है। इसको तो बाजी काटेंगे, इससे तो कुछ भी काम तो नहीं है। अब देखिए गैस, बॉक्स के लिए बात करते हैं। यहाँ पे देखिए गैस, यहाँ पे ओरेमो बोल के अच्छा लोगो तो दे चुके हैं। यहाँ पे नेक्स्ट गैस 2C बोल के यहाँ पे लोगो तो दे चुके। नेक वायरलेस एयरफोन्स बोल के दे चुके। देखिए गैस, नेक बैंड वायरलेस एयरफोन्स। यहाँ पे देखिए गैस 365 डेज का वारंटी कार्ड भी आता। देखिए गैस, ये ओरेमो का .com दे चुके। ये देखिए गैस, साइड से आपको तो फीचर्स देखिए गैस। ये आपको लाइट वेट का आता। और ये देखिए गैस, सेट प्रूफ का है गैस। ये बुलेटिन रिमोट माइक बोल के दे चुके हैं। ये मैग्नेटिक के और आपको ईयर में बहुत अच्छा सेट होता है और बहुत सारा बेसफुल के ईयरफोन्स है गैस। ये देखिए गैस, यहाँ पे आपको कीप एक्सप्लोरिंग बोल के यहाँ पे दे चुके हैं गैस। नेक्स्ट गैस, यहाँ पे तो उसका वो दे चुके। और साइड से देखिए गैस, बैक साइड से फीचर देखिए गैस। यहाँ पे आपको 2C नेक बैंड वायरलेस एयरफोन्स बोल के दे चुके गैस। यहाँ पे देखिए गैस, ये आपको ये मेड इन इंडिया का आता। ये देखिए गैस, यहाँ पे MRP तो 1499 रुपीज़ का है, मगर आपको 1000 रुपीज़ में तो आ जाएगा गैस। ये देखिए गैस, यहाँ पे आपको 365 डेज़ का वारंटी कार्ड भी यहाँ पे दे चुके हैं। यहाँ पे देखिए आपको कस्टमर केयर नंबर भी दे चुके हैं। देखिए गैस, इसको देरी नहीं कर सकते, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं गैस। यहाँ पे तो प्लास्टर दे चुके। ये प्लास्टर तो रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद इसको बॉक्स तो ओपन करना है गैस। ये देखिए गैस, यहाँ पे सो ओपन तो मैं कर रहा हूँ। देखिए गैस, आपको अंदर से एक ब्लैक का एक बॉक्स तो है। ये बॉक्स देखिए गैस, ये बॉक्स शादी को ओपन करने के बाद भी आपको ईयरफोन से आ जाएगा। और देखिए बस, ये बॉक्स में तो कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट इसके लिए बात करते हैं गैस। देखिए गैस, ये तो प्रोडक्ट तो ऐसा अच्छा नीड्स तो पैक करके तो आ गया। ये देखिए गैस, एक आपस एक एक निकालते हैं गैस। ये देखिए गैस, यहाँ पे तो आपको एक कवर देख चुके हैं। ये कवर में तो ईयर बड्स आते हैं मेरे से। देखिए गैस, बड्स तो आ चुके हैं, इससे तो कुछ काम नहीं है अभी। नेक्स्ट इसको बाजी लगा देगा। नेक्स्ट और एक आइटम, नेक्स्ट आइटम के लिए बात करते हैं गैस। ये देखिए गैस, नेक्स्ट तो आपको वायर तो मिल रहा है इसमें। USB टू माइक्रो USB का वायर तो मिल रहा। इसका लेंथ कैसा है कि देखेंगे गैस। लेंथ तो कैसे, कितना मीटर तो आज आ चुका है कि देखेंगे गैस। ये देखिए गैस, लेंथ तो अच्छा शेप है गैस, बहुत अच्छा, थोड़ा बड़ा ही है गैस। USB टू माइक्रो USB के अच्छा ही आया था गैस। इसका क्वालिटी भी बहुत अच्छा क्वालिटी है गैस। ये देखिए गैस, नेक्स्ट इसको बाजी कटाते हैं गैस। नेक्स्ट गैस देखिए गैस, पेपर वर्क तो आ चुका है इसमें। मैनुअल बुक, देखिए गैस, मैनुअल बुक तो आ चुका है। और इसमें आप सारा डिटेल्स देख के इसमें सारा डिटेल्स इसमें रहते हैं गैस। यहाँ पे और छोटा सा बुक्स तो आ चुका है गैस। लाइक एंड डिसलाइक बोल के यहाँ पे तो दे चुके हैं गैस। ये भी कुछ काम का नहीं है। नेक्स्ट ईयरफोन्स के लिए बात करते हैं गैस। देखिए गैस, ईयरफोन्स के लिए ईयरफोन्स तो यहाँ पे है गैस। इसको तो ओपन तो कर रहा मैं। इसको तो अंदर से निकालना है आलू से। देखिए आलू से तो निकाल रहा मैं इसमें। और देखिए गैस, ये बॉक्स में तो और कुछ तो मिल रहा, कुछ नहीं है गैस। ये बॉक्स तो खाली है। नेक्स्ट ईयरफोन्स के लिए बात करते हैं। थोड़े दिन पहले अपने 2C का ही अनबॉक्सिंग कर चुके हैं, मगर वो दूसरा मॉडल है, ये दूसरा मॉडल है गैस। ये देखिए, यहाँ पे आपको तो बहुत अच्छा रबर फिनिश तो मिल रहा है इसमें आपको। यहाँ पे देखिए, ये मैग्नेटिक का तो बहुत अच्छा मैग्नेटिक है। सेम जो अपना 2C थोड़े दिन पहले अनबॉक्सिंग करना, सेम वही टाइप का है गैस इसमें। देखिए, आपको यहाँ पे बहुत अच्छा फिनिशिंग तो दे चुके हैं। तो ये स्टील का है ये ऊपर से। तो ये देखिए, बड्स तो बहुत अच्छा सेट होता है आपको, बहुत नीट से है यहाँ पे। यहाँ देखिए, आपको बराबर निक ईयर में तो बहुत अच्छा सेट हो जाएगा। तो देखिए, यहाँ पे आपको बहुत सारे बड्स दे चुके, दो तीन किस्म के। आप चेंज भी कर सकते हैं। ये देखिए, आपको तो यहाँ पे आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन भी यहाँ पे दे चुके हैं। और इसको प्रेस करके पकड़ तो आपको पावर तो ऑन हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, आपको ओरेमो बोल के यहाँ पे लोगो दे चुके हैं। ये देखिए, यहाँ पे ओरेमो बोल के लोगो दे चुके हैं। और यहाँ पे देखिए, आपको साइड से और यहाँ पे चार्जिंग लगाने का माइक्रो USB का पोर्ट दे चुके हैं। और देखिए, सेम वही है, वहाँ पे आपको चार्जिंग लगाने का पोर्ट दे चुके हैं। और उसमें आपको बहुत अच्छा ऑप्शन मिल रहा है कि डस्ट कवर मिल रहा है गैस। डस्ट कवर भी आपको, डस्ट कुछ भी नहीं जाए सर का डस्ट कवर दे चुके हैं। ये देखिए, वायर तो बहुत अच्छा नीट से है। देखिए, अब रबर फिनिशिंग आपको नेक पे तो कुछ भी खराब अच्छा तो दिख रहा।
स्मूथ से अच्छा अच्छा फीलिंग तो होता है इसमें। यहाँ पे उसका देखिए, यहाँ पे आपको ओरेमो बोल के यहाँ पे भी दे चुके हैं। ये वायर क्वालिटी भी बहुत अच्छा वायर क्वालिटी है। देखिए आपको तो यहाँ पे सबूत है, तो यहाँ पे है, मैं आपको पूरा बता रहा हूँ। चाह यहाँ पे देखिए इसका पावर तो ऑन ऑन करके बताता हूँ गाइस। यह देखिए गाइस, यहाँ पे तो यहाँ पे छोटा लाइट इंडिकेटर है। आपको पावर ऑन होना चाहिए। यहाँ पे एक तो छोटा सा लाइट तो आ जाता। यहाँ पे देखिए आपको, देखिए नेक्स्ट आपको आपको बहुत अच्छा नरम का ये पूरा ये नेक बैंड पूरा आप किधर भी मोड़ करके होल्ड करके पैकेट में भी लेके जा सकते। देखिए आपको मैं तो आपके सामने में किधर किधर का उधर पूरा लपट दे रहा था। देखिए आपको पूरा एक ही हाथ में आ गया। आपको इसमें पॉकेट में भी जा सकते गाइस। ये तो बहुत अच्छा ऑप्शन है यहाँ पे। इसमें तो आपको नेक पे भी कुछ भी अच्छा रफ नहीं दिखता गाइस, अच्छा स्मूथ का फीलिंग तो दिखता। ये देखिए आपको ये 1000 रुपीज़ में वेस्टेबल ईयरफोन्स है कैसे। ये तो अब इसका साउंड के लिए बात करते हैं, इसका चार्जिंग पोर्ट कैसे चार्जिंग लगाते हैं, नेक्स्ट पूरा फीचर तो मैं बताता हूँ गाइस। ये देखिए आपको नेक पे तो बहुत अच्छा सेट हो रहा है। आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, देखिए आपको बहुत अच्छा स्मूथ तो दिख रहा। आपको हेयर में कैसे सेट हो रहा है मैं आपको बताता हूँ गाइस। ये देखिए हेयर में तो मैं लगा ले रहा हूँ अभी, हेयर में तो बहुत अच्छा सेट हो रहा। आपको कुछ भी तो उकड़ के तो नीचे नहीं गिर रहे हैं। देखिए मैं उधर इधर बोल के भी बता रहा हूँ मैं आपको। ये तो बहुत अच्छा फिट तो हो रहा। अभी देखिए गाइस, यहाँ पे आपको साइड से आपको आपको यहाँ पे माउथ तो है, आपको वॉइस क्वालिटी भी बहुत अच्छा क्लियर सुना आता। ये तो बहुत अच्छा है गाइस। नेक्स्ट देखिए आपको यहाँ पे चार्जिंग लगा के मैं आपको बताऊंगा इसका लाइट तो कैसा आएगा, इसका लाइट इंडिकेटर। यहाँ पे देखिए आपको माइक्रो यूएसबी तो है, यहाँ पे से आपको चार्जिंग लगाना पड़ता। देखिए मेरे पास अभी जो केबल आया उसे मैं चार्जिंग लगा रहा हूँ। अभी प्रेजेंट तो मेरे पास तो पावर बैंक है, OMA का पावर बैंक, उसे आपको मैं चार्जिंग लगा के आपको इसका चार्जिंग टेस्ट कैसा है मैं बताऊँगा अभी। देखिए गाइस, ये देखिए यहाँ पे तो माइक्रो यूएसबी के यहाँ से तो इंसर्ट तो करना है। यहाँ पे ये देखिए यहाँ से तो इंसर्ट करना है आपको। देखिए बहुत अच्छा फिट तो हो रहा, अच्छा टाइट से। ये देखिए यहाँ पे तो रेड का लाइट इंडिकेटर आ। देखिए अभी तो चार्जिंग छोड़ रहा है इसको। देखिए यहाँ पे तो माउथ का ऑप्शन भी दे चुके हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे से आपको माउथ है। देखिए इसमें तो बहुत अच्छा बेस है और वॉइस क्वालिटी बहुत अच्छा, इतना सारा क्लियर है कि और आपको 1000 रुपीज़ रेंज में ये तो बहुत सारा क्लैरिटी है गाइस। और देखिए गाइस इसमें तो आपको उतना बेस नहीं है, उतना ना मिड नहीं है, बराबर साउंड है गाइस इसमें तो। आपको इसमें बहुत सारा कंट्रोल है इसमें। अब देखिए इसमें तो आपको हियर में भी बहुत अच्छा सेट हो रहा है। आपको इसमें आपको 1000 रुपीज़ में लेना है तो ये बेस्टेबल ईयरफोन्स है गाइस। आपको इसमें ही मैं आपको थोड़े दिन पहले आपको 2C का ही दूसरा अनबॉक्सिंग कर देगा गाइस, वो ये सेम है गाइस। आपको देखिए गैस ये तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है गैस। आपको 1000 रुपीज़ रेंज में बेस्टेबल एयरफोन्स है गैस। ये तो आपको 1000 रुपीज़ में लेना है तो ये बराबर लेना है। ओके गैस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और बाजू में बेल आइकन क्लिक करो। बाय गैस, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय।